जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अभी हम इस टाइम KVI पॉइंट पर पहुंच चुके हैं। ये है KVI पॉइंट जो बालाकोट से 10 किलोमीटर आगे और आगे मैदान की तरफ जाते हुए। तो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह टूर कंप्लीट हो चुका है। अब हम वापसी की तरफ हैं, घर की तरफ। तो ये लास्ट पॉइंट था, हमने इसको विज़िट करना था। वो इसको विज़िट करके तो फिर आपको जो है ना हम ये देखें, ये है KVI।